नीचे। राजधानी लखनऊ में उस वक्त अफरा तफरी का माहौल हो गया जब एक सेना का विमान विधानसभा अदरगंज के पास उड़ता देखा गया। अचानक सेना का जहाज जाकर के रुका विधानसभा के ऊपर। वहां पर लग गई भीड़। ट्रेनिंग चल रही है। नहीं नहीं, कूदेंगे, बंदे कूदेंगे। वहाँ क्यों रोक लिए? कहाँ?